अब मेरी प्रेम कविताओं अर्थात संयोग श्रृंगार रस, यहाँ तक कि वियोग श्रृंगार रस में भी तुम्हारा जिक्र नहीं होता। अब मैं मात्र तुम्हें अपने कोरे सफ़ातों पर बस किसी और के साथ या बगैर बस खुश लिखता हूँ। अब तक तुम्हारी हर बातें रील की तरह चलती थी इन आँखों में, जिन्हें आंसुओं से धुल लिया करता था। जैसे मेरा तुम्हारे बदन पर उंगलियों से हर्फ दर हर्फ मेरा खुद का नाम गोदना और तुम्हारा कहना कि हमारे इश्क की दास्तान पर तुम किताबें ज़रूर लिखना। मेरा तुम्हें उस लाल जोड़े में महसूस करना जिसमें तुम उस रोज़ आती जब हम समाज के सामने, समाज के समक्ष, समाज की ही पुष्टि के लिए सदा के लिए एक हो जाते। फिर हमारे अलग होने के बाद मैं पूरी तरह से दूर हो गया, हम पूरी तरह से दूर हो गए। कई महीने बीत गए, पर आज अचानक से जाने क्यों तुम फिर आई थी, उसी जोड़े में, मेरे ख्वाब में, मेरे स्वप्न में। और तुम उसी तरीके से, उसी भांति मुस्काई जैसे तब मुस्कुराती थी जब तुम्हें कोई बहुत बड़ा धक्का लगा हुआ होता था और उसके बाद सिर्फ तुम फफक कर रो पड़ती थी। खैर, तुम उसी जोड़े में उसी भांति मुस्कुराते हुए आई, मेरे गालों पर हाथ फेरा और फिर मेरा माथा चूम लिया। लोगों के ख्वाब टूटते हैं, मगर ख्वाब में मैं टूट गया और बस तुमसे कहने ही वाला था कि वापस आ जाओ। अब नहीं हो पा रहा तुम्हारे बिना। तभी तुम्हारी छाया धुंधली पड़ने लगी और तुम मेरा हाथ छुड़ाकर मुझसे दूर जाने लगी और फिर तुम ओझल हो गई। पहले मुझे लगा कि आंसुओं ने तुम्हें धुंधला सा कर दिया है, पर फिर जैसे ही हमने आंसुओं को पोंछने के लिए आंखों पर हाथ फेरा, ये स्वप्न खत्म हो गया और आज मैंने ख्वाबों में भी तुम्हें खो दिया। जितना महसूस करूं तुमको उतना ही